I welcome you all to the third day of this 7-day research methodology workshop. Before starting the program, I would like to invite our guests on the dais to take their respective seats. Keeping the أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ومن أحسن قولا ممن دعا إلى الله صالحا وقال إنني وعمل صالحا وقال إنني من المسلمين ولا تستوي الحسنة ولا السيئة ادفع بالتي هي أحسن فإذا الذي بينك وبينه عداوة كأنه ولي حميم وما يلقاها إلا الذين صبروا وما يلقاها إلا ذو حظ عظيم صدق الله العظيم. Thank you, Mushtaq. Now I invite Dr. Shivangi ma'am to kindly present the iCard to our chief guest for today. Thank you, Dr. Shivangi. Thank you, Adil. Thank you, Etcham. I request Mr. Nabiyar Khan to present the bouquet to Dr. Farooq Ahmed Dar, sir. Thank you. Now I would like to request our provost, sir, to share a few words with us. Before inviting him on the stage, I would like to briefly introduce him. Dr. Farooq Ahmed Dar is an associate professor and chairman, Department of Physiology in the Faculty of Unani Medicine at Aligarh Muslim University. With an impressive impressive teaching experience of 16 years in the field of Unani medicine, Dr. Farooq has honed his expertise and made significant contributions to the medical field. His dedication to education and research has been commendable throughout his career. Dr. Farooq's research prowess is evident through his involvement in three major research projects. His contribution to the scientific community has been disseminated through publication in reputable national and international medical journals. Beyond his research and teaching commitments, Dr. Farooq actively contributes to the academic community through his administrative role as the Provost, Sir Syed Hall South. Dr. Farooq's presence at our research workshop will undoubtedly enrich our discussions and contribute to the exchange of knowledge and ideas. We are honored to have him share his expertise and experiences, and we look forward to valuable insights he will provide throughout the workshop.
Please join me in extending a warm welcome to Dr. Farooq Ahmadar, an accomplished academician, researcher, and an administrator whose contributions to the field of Unani medicine have left an indelible mark on the academic landscape. Dr. Farooq Ahmadar, sir. Bismillah ar-Rahman ar-Rahim. Assalamu alaikum and a very good afternoon to all of you. At the outset, I would like to thank Professor Geeta Singh for joining us today. We are really honored to have her with us. After a few seconds, when I speak my part, there will be a formal introduction of Professor Singh. She is a very renowned academician, and it's really a great privilege for all of us to hear her today. Especially for the participants of this workshop, it will be really a very nice experience for all of you. Let me, just for Professor Singh, let me give some basic introduction about this workshop. This workshop, which is a 7-day national workshop on research methodology, is organized by Sir Syed Hall South. Sir Syed Hall South is a residential hall of this university. And this workshop has been conducted in collaboration with the UGC HRDC AMU. This workshop or any activity of the halls of residence is usually carried out by the residents, the students of this hall. So the two main students who have been very instrumental in organizing this workshop are Mr. Ehtisham, the senior hall of this SS hall, and Mr. Mateen, who is the secretary of the coaching and guidance cell of AMU. So this basically this workshop is conducted under the aegis of coaching and guidance cell of Sir Syed Hall South. So this is, I think, the third day of this this national workshop on research methodology. Earlier we had lectures by very renowned experts in the field of research methodology. We had few lectures from statistics also, and experts from other departments also. Today's this session is very special in the sense that this is mainly an interactive session. Professor Geeta ma'am will share her experiences first. He will talk to you, and after that this session will be open for discussion. If you have any questions related to that, you can ask. I'm also here. I will also try to, you know, answer some questions. We also were planning to have Professor Vibha ma'am with us today, but due to some emergency back at home, she couldn't join us. So all we have today is a very renowned and learned professor, Professor Geeta Singh ma'am. So I once again welcome Professor Geeta ma'am to this workshop, and I thank her from the bottom of my heart that she joined us on our invitation. We are really honored, ma'am. A big round of applause for Geeta ma'am. So thank you. And Professor Geeta Singh has a vast teaching and administrative experience. She is currently professor and director at the Center for Professional Development in Higher Education, CPDHE, University of Delhi. Professor Singh brings with her a wealth of experience in the field of higher education. With a diverse academic background, Professor Singh holds double graduation in history and law, as well as double master's degree in history and mass communication. She has pursued her MPhil and PhD in history from CCS University, Meerut, showcasing her commitment to in-depth research and scholarly pursuits. Professor Singh's extensive contribution to the academic community are reflected in her numerous publications. She has authored approximately 36 books and has published over 50 research papers in reputed national and international journals. Having presented more than 100 research papers at various conferences, seminars, and workshops in India and abroad, she has also delivered around 300 invited lectures at prestigious institutions of higher learning and professional development centers.
As the director of CPDHE, University of Delhi, Professor Singh has organized more than 200 national and international events. Her leadership and expertise have played a pivotal role in promoting professional development and higher education initiatives. Professor Singh's research interests encompass a wide range of areas, including contemporary modern Indian history, cultural history of India, professional development and higher education, gender studies, and Indian Sahitya. Her multidisciplinary approach to scholarship enables her to explore various facets of these subjects and contribute to their advancements. We are privileged to have Professor Geeta Singh as our special guest today. Her presence is sure to inspire us all and enrich our discussion throughout this research workshop. Please join me in welcoming Professor Geeta to the stage. My dear students, और प्रिय बहनें और भाई, आज का दिन बहुत विशेष है मेरे लिए. मैं पहले तो आप सबको बधाई देना चाहूँगी कि आप सब लोगों ने रिसर्च मेथडोलॉजी जैसे विषय को लेकर कल्पना के साथ एक युवा देश का जो स्वप्न निर्माण करने का था वो अद्भुत था, और मुझे बेहद खुशी है कि आप उस सपने का हिस्सा बनकर आज यहाँ हैं. मैं केवल अपने मन की बात कहना चाहती हूँ, कोई आज भाषण नहीं देने की इच्छा है. मन के भीतर उस विषय को लेकर क्या है ये केवल आपसे बांटना चाहती हूँ. जब हम देखते हैं शिक्षा, अभी राष्ट्रीय शिक्षा नीति आप लोगों ने देखा ही होगा कि लगभग 125 साल के करीब अलीगढ़ मुस्लिम यूनिवर्सिटी, अलीगढ़ एंग्लो कॉलेज को जब स्थापित किया गया होगा तो लगभग 125 वर्ष का समय हो चुका है, अगर मैं गलत नहीं हूँ तो. और इसी दौरान प्रधानमंत्री जो हमारे एक कहना चाहिए कि जो विश्व में भारत को एक नई पहचान देने के लिए सर मोदी जी ने भी युवाओं को जो एक स्वप्न दिया है नए भारत को रचने का और शिक्षित भारत और सबके सहयोग के साथ एक चलने के साथ शिक्षा का जो एक परिकल्पना है, उन्होंने भी अलीगढ़ मुस्लिम यूनिवर्सिटी को एक संवाद किया जो मैंने भी सुना था. अब हम देखते हैं कि उस वक्त में और आज में क्या अंतर है. क्या अंतर है कि उस वक्त हम गुलामी की दौर से गुजर रहे थे लेकिन आज हम आज़ाद हैं. और मुझे लगता है कि उस आज़ादी के दौर में पिछले 70-75 वर्षों में हमारे बहुत से अनुभव रहे होंगे देश के हालातों को लेकर, और देश की जो हमारी संस्कृति है उसको भी हमने बहुत सारी चीज़ें सीखी भी होंगी, बहुत सारी चीज़ें हमारे मन मस्तिष्क पर प्रभाव भी डाली होंगी. आज हम किस तरीके के स्वप्न देखें या किस तरीके के रिसर्च को एक इनोवेशन के माध्यम से स्वरूप दें कि आप में से जितने साथी बैठे हैं उसमें से बहुत सारे सर सैयद अहमद जन्म सकें जो देश के लिए, युवाओं के लिए उन सपनों को साकार कर सकें जैसे कि सर सैयद जी ने इस विश्वविद्यालय को या इस प्रांगण को, यह विद्यालय हुआ करता था जो परिवर्तित हुआ विश्वविद्यालय में, यूनिवर्सिटी में. और मैं देखती हूँ कि मेरे पास अभी 2-3 दिन पहले ही एक न्यूज़ में एक अखबार में पढ़ रही थी कि इस विश्वविद्यालय से देश के महत्वपूर्ण पदों पर जाने वाले असंख्य लोग हैं, चाहे वह उपराष्ट्रपति का पद है, चाहे वह राज्यपाल का पद है, चाहे वह प्रधानमंत्री के मुख्य जो उनके आसपास की जो टीम होती है उसका हिस्सा हों या देश के विभिन्न विश्वविद्यालय के वाइस चांसलर हों. अगर हम उठा के देखेंगे तो अलीगढ़ मुस्लिम विश्वविद्यालय सबसे ऊपर हम देख पाने में सक्षम हो पाते हैं. बात आती है रिसर्च की,
और मैंने अभी भी कहा कि आप में से बहुत सारे युवा साथियों के स्वप्न वैसे ही होने चाहिए जैसे कि सर सैयद अहमद के थे, जिसके माध्यम से हम उनके स्वप्न को आगे ले जा सकें। और वह तभी संभव होगा जब हमारी रिसर्च की दृष्टि और रिसर्च मेथडोलॉजी एक सकारात्मक रूप में सही स्वरूप के साथ शिक्षा के सही अर्थों को स्थापित कर सकेगी। आज का दिन मेरे लिए इसलिए भी महत्वपूर्ण, मैं यहाँ से खड़े हुए देख पा रही थी कि बहुत सुंदर विज़न है, और ये अब से कितने पुराना, ये बिल्डिंग भी मुझे लगता है कि 100 वर्ष से अधिक बने हुए इसको हो चुका होगा। जब उस वक्त उन्होंने ये स्वप्न देखकर इतनी खूबसूरत इसको स्वरूप दिया, तो आज के सर सैयद कितने बड़े स्वरूप को स्थापित कर सकते हैं, मैं यही कल्पना कर पा रही हूँ। और यहाँ खड़े होकर इस दरवाजे से बाहर जब मैं देखती हूँ, तो मुझे यही लगता है कि मैं उस वक्त को जी पा रही हूँ जब उन्होंने वो स्वप्न देखा होगा। तो हमारे सम्मुख राष्ट्रीय शिक्षा नीति 2020 आ चुकी है। शिक्षा का क्या स्वरूप होगा, किस तरीके से हम एक भारतीय संस्कृति जो कि विविधता में एकता लिए हुए, एक दूसरे के साथ समभाव से किस तरीके से हम निर्माण भी करें, आगे भी बढ़ें, और शिक्षा के माध्यम से उन चीज़ों को स्थापित कर सकें जिनकी की वास्तव में आज ज़रूरत है। और देश की सबसे सशक्त आवाज़ युवा होते हैं। हम सब जानते हैं कि विश्व का सबसे युवा देश भारत है, और उस युवा देश के युवा हिस्सा आप हैं, और इस हिस्से को होते हुए जो आपके रिसर्च इनोवेशन हो हैं वो क्या योगदान देने वाले हैं, उन रिसर्च इनोवेशंस के माध्यम से हम नई क्या कल्पनाएं स्थापित कर सकते हैं युवाओं को, देश को, आने वाली पीढ़ियों को। जिस देश ने वसुधैव कुटुंबकम का नारा पूरे विश्व को दिया है, हम क्या उसी प्रकार से हमारे इनोवेशंस देने वाले हैं, नई खोज क्या स्थापित करेंगी, उन सबको देखने की आवश्यकता है। अभी मेरे साथी ने यहाँ, मैं नहीं समझ पा रही थी क्योंकि मैं पर्शियन नहीं जानती, लेकिन मैं इतना जानती थी कि ऊपर वाले को याद करके और दुआओं के साथ उन्होंने इस छोटे से प्रांगण में एक शुभारंभ किया। एक शुभ काम को जब हम शुरुआत करते हैं तो खुदा को याद करते हैं, ईश्वर को याद करते हैं, या ये कहो कि ऊपर वाले को याद करते हैं, नाम अलग अलग हो सकते हैं, लेकिन हम किसी परम शक्ति को याद करते हुए अपने कार्य का शुभारंभ करते हैं। हमारे अंदर, सबके अंदर एक दूसरे से जुड़ी हुई एक आत्म तत्व है जो हम सबको जोड़े रखता है, और उसी जुड़ाव के तहत आज हम सब एक साथ हैं। मेरी बहनें भी इधर बैठी हैं, मेरा बहुत मन है कि आपसे बहुत सारी बातें की जाएं। अलीगढ़ मुस्लिम विश्वविद्यालय को मैं आप लोगों के माध्यम से जानूं, और मैं भी उस चीज़ को महसूस कर पाऊँ कि अगर मैं अलीगढ़ मुस्लिम विश्वविद्यालय में पढ़ी होती अपने युवा काल में, छात्र जीवन में, तो मैंने क्या क्या अनुभव किया होता। उस अनुभव को साक्षात करने के लिए आज मैं आप सबके साथ हूँ, और मेरी इच्छा है कि यहाँ की जो सबसे अच्छी चीज़ें हैं, आपके जीवन का जो आधार यहाँ से बनने वाला है, उस सब को मैं जानना चाहती हूँ, समझना चाहती हूँ आप सबके साथ, और उसका हिस्सा बनना चाहती हूँ। छात्र बनके कि कैसे यहाँ का छात्र रिसर्च के माध्यम से एक आगाज़ करना चाहता है। मैं आप लोगों के एलुमनाई मीट में भी पिछले दिनों आई थी, और मैं देख रही थी कि पूरे विश्व में अलीगढ़ मुस्लिम विश्वविद्यालय का छात्र मौजूद है, और किस तरीके से एक दूसरे से जुड़ा हुआ है, बंधा हुआ है। उसका मूल ये है कि वो इस विश्वविद्यालय से जुड़ा है, लेकिन कहीं ना कहीं देश, राष्ट्र और हम सबकी जो मानवता हमें जो जोड़े रहती है, उसके विकास के लिए वो बेहतर क्या कर सकता है अपनी शिक्षा से, क्योंकि कुछ भी है उसका मूल क्या है,
वो सर सैयद अहमद जी का वो स्वप्न है जो उन्होंने एक विशाल शक्ति को दिया है, और उस विशाल शक्ति के माध्यम से निश्चित रूप से आप सब में बहुत सारे सर सैयद अहमद मैं देख पा रही हूँ, और देख आगे इससे भी बेहतर और इंस्टीट्यूट्स संस्थान आप क्षमता रखते हैं खड़े करने के। बस उसके मूल में जो भी हो वो राष्ट्र निर्माण की भाव होनी चाहिए, एक दूसरे के सहयोग का भाव होना चाहिए, और वास्तविक शिक्षा को अर्थ और साकार करने का भाव होना चाहिए। इस भाव से आप सबसे प्रश्न आमंत्रित हैं, केवल प्रश्न भी जिज्ञासाएं भी और यह भाव भी कि आप कैसे मुझे अपने जैसे छात्र जैसा अनुभव करा के मुझे यहाँ से भेजेंगे, क्योंकि आप मुझसे अधिक भाग्यशाली हैं कि आप यहाँ पढ़कर आगे बढ़ पा रहे हैं। बहनों से पहले चाहूँगी, बस ये सौभाग्य मुझे मिला है कि आपके विश्वविद्यालय की एग्जीक्यूटिव काउंसिल का मैं हिस्सा बन पाई, और ये मेरे लिए भी गर्व का विषय है कि आप सब के बीच इस रूप में मैं आ पाई हूँ। आपके जो जनरल क्वेश्चंस हैं, ओवरऑल के मध्य हूँ, कैसा लगता है आपको? और आप सभी, मुझे लगता है कि पूरे देश का छात्र यहाँ मौजूद है, देश के हर हिस्से से छात्र छात्राएं यहाँ आते हैं, रिसर्च करते हैं, उनकी रिसर्च की दिशा क्या होती है, और जब रिसर्च का विषय वो सोचते हैं तो उसमें आगे करने का क्या भाव रहता है, क्या सोचकर वो इस रिसर्च को चुनते हैं? गुड आफ्टरनून मैम, आई एम शाबिया शरीफ, रिसर्च स्कॉलर फ्रॉम जामिया मिलिया इस्लामिया की स्टूडेंट हूँ। आई एम रिसर्च स्कॉलर फ्रॉम जामिया मिलिया इस्लामिया। मेरा काम जो है वो गैजेट एडिक्शन पे है, तो मेरा ये सवाल है कि आपके हिसाब से अब की रिसर्चेस में और पुरानी रिसर्चेस जो होती चली आई हैं, जो आपने देखी हैं या जो आप अभी भी देखती आई हैं, उसमें क्या डिफरेंस आपको देखने को मिलता है इन अलीगढ़ स्पेशली, कि इफ यू गो थ्रू द रिसर्चेस तो आपको क्या डिफरेंस देखने को मिलता है आज की रिसर्च में? मैम का मूल क्या है, जब कोई विषय आपके ध्यान में आया जिसने आपके मन को मथा कि आप इस विषय को लेकर रिसर्च करना चाहते हैं, रिसर्च यानी कि जो किया जा चुका है उसके मूल में जाकर और अधिक बेहतर क्या आप दे सकते हैं, क्या मात्र एक कॉपी पेस्ट तक ना रहे वो, उसके मूल से कुछ और नया निकल सकता है या नहीं, उसकी आवश्यकता है। रिसर्च केवल मात्र इसलिए ना की जाए क्योंकि हमें एक डिग्री हासिल करनी है, उसका लाइब्रेरी में जाकर केवल स्थापित ना हो जाए कि उसको फिर हम खोल कर देख भी पा रहे हैं नहीं, सबसे बड़ी आवश्यकता है कि रिसर्च के मूल को समझा जाए। कोई भी विषय समाज के लिए कितना उपयोगी हो सकता है, जीवन के लिए कितना उपयोगी हो सकता है, या जिससे वो संबद्ध है, जिससे वो जुड़ा हुआ है, वो उन्हें देने में कितना सक्षम हो पा रहा है, या मात्र केवल औपचारिकता पूरी करने के लिए हम वह रिसर्च कर रहे हैं, ऐसी रिसर्च करने का कोई अर्थ नहीं होता। रिसर्च के लिए मेरा सबसे मूल तत्व जो है यही मेरा मानना रहा है कि शिक्षा को, जैसे कि बार बार मैंने उदाहरण दिया है, जब भी कोई निर्माता सोचता है, निर्माता तो वो बाद में होता है, सबसे पहले उसके मन में आती है कल्पना, उस कल्पना को कैसे साकार करना है उसका एक रोड मैप बनाता है, वो रोड मैप कहाँ तक संभव हो पाता है वो भविष्य की गोद में है, किंतु सबसे महत्वपूर्ण है वह विचार जो उसके अंदर पैदा हुआ, और उस विचार के माध्यम से आने वाली पीढ़ियों तक किस तरीके से वो बेनिफिटेड हुआ और उससे क्या क्या लाभ होने वाले हैं और क्या वह स्वरूप लेने वाला है। अगर रिसर्च इस स्वरूप में है तो उसका अर्थ है, अन्यथा केवल एक डिग्रियों के लिए रिसर्च कर ली जाए तो उसका कोई अर्थ नहीं है। मैं यही कहूँगी कि ओरिजिनल रिसर्च जो आपके अंतर्मन से निकले वह वास्तव में होना चाहिए। थैंक यू मैम। एक क्वेश्चन, हालांकि मैं नहीं पूछ सकता, मैं तो खुद यहाँ बैठा हूँ, लेकिन इन लोगों के लिए मैं चाहता हूँ, चूँकि आप एकेडमिक्स में एक ऐसी लेवल पे पहुँची हैं
तो ये जो हमारी बहनें यहाँ पे बैठी हैं, मैं चाहता हूँ कि आप इनको बताएं, इनको मार्गदर्शन दें इनको कि करियर में क्या क्या यू नो चैलेंजेस होते हैं इनके करियर में एज ए गर्ल रिसर्चर्स, और ये कैसे उसको ओवरकम कर सकती हैं आगे फ्यूचर में। तो थोड़ा सा इन पे इसमें मार्गदर्शन करें। मैं एक बात कहना चाहूँगी कि डॉक्टर फारूक साहब ने चैलेंजेस की बात की। जीवन रसहीन है अगर उसमें चुनौतियां नहीं हैं, और जीवन उसका सार्थक है जो चुनौतियों को अवसर में बदल देता है। बहुत सी चुनौतियां आएंगी आपके सम्मुख और चुनौतियां आनी भी चाहिए, और अगर चुनौतियों को हल करने की दिशा में आप नए नए इनोवेशन करते हैं, आपके आइडियाज़ जन्मते हैं, और जैसा कि अभी पिछले दिनों हम गुजरे हैं कोविड से, हम सब ने देखा है, और ऐसी ऐसी चीज़ों को होते हुए देखा कि जिसकी अब कल्पना नहीं कर सकते थे, लेकिन उनको एक साकार रूप विद इन अ ईयर, 6 महीने साल के अंदर हमने इतने परिवर्तन होते हुए देखा कि अगर वो नहीं आता तो शायद हम वो परिवर्तन नहीं देख सकते थे। जैसे कि ऑनलाइन एजुकेशन का देखा, या हम मीटिंग्स कर रहे हैं, दुनिया के हर कोने से हम जुड़ पाए। अगर हम आम जीवन जीते या उसी तरीके से चलते रहते तो वो नहीं आता। मैंने केवल वर्स्ट उदाहरण दिया है कि चुनौतियाँ किस प्रकार से अवसर बनाई जा सकती हैं। चुनौतियाँ आती हैं, हर कदम पे हम फेस करते हैं समस्याएं, लेकिन उनको सकारात्मक तरीके से किस तरीके से हमें सुलझाना है, उसको अपनी शक्ति बनाकर कैसे अवसर बनाना है, ये हमें तय करना है। जीवन है, और जीवन को दो ही तरीके हैं कि हम उदासीन होकर गुजारें, उदासियों के साथ गुजारें, या सकारात्मकता के साथ उन समस्याओं का सामना कर उनको निदान करते हुए गुजारें। तो उन चुनौतियों में बहुत सारी समस्याएं, आपको कई बार लगेगा कि ठहर गए हैं हम कहीं, रास्ता आगे नहीं दिखाई दे रहा। मैं रिसर्च की ही बात कर रही हूँ, लेकिन उसमें भी किन किन आयाम आपके सामने आ सकते हैं, उन सबको आप कैसे सोच पा रहे हैं। जैसे कि इंसान और कुत्ते के मध्य ही मैं अंतर बताऊंगी कि एक पत्थर हम कुत्ते को मारते हैं तो दो ही चीज़ें हो सकती हैं, दो या तीन चीज़ें हो सकती हैं, कि वो या तो आपकी तरफ भागेगा काटने के लिए, या फिर वो भाग जाएगा, या वो आपको काट लेगा। इससे आगे कुछ नहीं हो सकता। लेकिन अगर इंसान के साथ ये किया जाए तो क्या होगा, वो आपको एक थप्पड़ भी मार सकता है आके, आपका झगड़ा भी हो सकता है, हो सकता है वो वहाँ से भाग भी जाए, हो सकता है वो आपके पत्थर को लपक ले, हो सकता है उसका मूड बहुत ख़राब हो और आपका झगड़ा हो जाए, और हो सकता है कि वो उस पत्थर फेंकने से कोई नया इनोवेशन कर दे। तो चुनौतियाँ भी जीवन में इसी प्रकार से होती हैं कि कोई भी विषम परिस्थिति आपके सम्मुख अगर आती है तो आप किस प्रकार से उसको एक सकारात्मक ढंग में आगे ले पा रहे हैं। परेशान और विचलित होने की आवश्यकता नहीं होनी चाहिए, उन चुनौतियों से समाधान निकालते हुए अवसर बनाते हुए आगे बढ़ने की ज़रूरत है। हाँ हाँ ओके। मेरा नाम दिलशाद फातिमा है, मैं इलाहाबाद यूनिवर्सिटी की रिसर्च स्कॉलर हूँ। मेरा क्वेश्चन ये है कि अगर हम रिसर्च गैप को ही सॉल्व करने के लिए रिसर्च करते रहेंगे तो जो करंट सोशल स्टेटस को या चैलेंजेस को या नीड को फुलफ़िल करने के लिए, ओवरकम करने के लिए रिसर्चेस होती हैं वो कब करेंगे? बिकॉज़ हम सारे सब्जेक्ट्स में ऐसा नहीं करते हैं, बिकॉज़ माय सब्जेक्ट इज़ आर्कियोलॉजी। तो अगर हम पुराने रिसर्चेस के गैप्स को ही फिलफिल करते रहेंगे तो हम करंट स्टेटस को कैसे ओवरकम करेंगे? दैट्स माय क्वेश्चन। बिल्कुल सही कहा आपने, और मैं हमेशा की में जो भी हुआ है वो पहले से हम सबको पता है कि कहीं ना कहीं वो चीज़ ह्यूमन बीइंग के माइंड में आ चुकी है, या पहले हो चुका है, या हम कहीं ना कहीं कोई ना कोई उसको उस तरीके से सोच चुका है। लेकिन हमारा नया इनोवेशन क्या हो सकता है, हमारा नया क्रिएशन क्या हो सकता है, नई सर्च क्या हो सकती है, नई खोज क्या हो सकती है, वो हमारी सोच पर ही निर्भर करता है। और निश्चित रूप से नई सर्च, अनुसंधान, नए शोध होने की आवश्यकता है, रिसर्च फॉर रिसर्जेंस की आवश्यकता है। नए निर्माण के लिए रिसर्च हो,
नई सोच के साथ, सर्च के साथ, शोध के साथ रिसर्च की जरूरत है, नई सर्च होनी चाहिए। मैं भी इस पर कुछ थोड़ा बोलूँगा। देखिए, आपने बात की जो रिसर्च गैप की, कि आप यूजुअली जो रिसर्च करते हैं टॉपिक आपका रिसर्च गैप को फिल करने का होता है, और दूसरा आपने कहा कि हम फिर नए चैलेंजेस को कैसे पूरा करेंगे। देखिए, जितने भी नए चैलेंजेस होते हैं वो इसीलिए होते हैं कि हमारी नॉलेज में गैप होता है, जो हम कहते हैं रिसर्च गैप को फिल करना। रिसर्च गैप फिल करना मीन्स जो चीज़ें हमें नहीं मालूम, और जब आप रिसर्च गैप को फिल करते हैं उसी रिसर्च को हम कटिंग एज रिसर्च कहते हैं, यानी आप एज पे पहुँच के आप काट रहे हैं, आगे जा रहे हैं। और जो अनफॉर्चुनेटली अभी बहुत कम हो रही है हमारे देश में कटिंग एज रिसर्च, और जब आप कटिंग एज रिसर्च करते हैं तो ऑब्वियसली जो इनोवेशंस और जो रिसर्च निकल के आती है वो हमारे चैलेंजेस को दूर करते हैं, हमारे प्रॉब्लम्स का सोल्यूशन वही है। जैसे चाहे इकोनॉमिक प्रॉब्लम्स हों, चाहे सोशल प्रॉब्लम्स हों, चाहे साइंटिफिक प्रॉब्लम्स हों, टेक्नोलॉजी की प्रॉब्लम्स हों, ये गैप को फिल करके ही सॉल्व हो जाएगी। जैसे सब ये सब्जेक्ट वाइज वेरी करता है, लाइक इन लिटरेचर्स वी कैन डू समथिंग न्यू, राइट? इन इकोनॉमिक्स, इन एनी अदर्स टेक्नोलॉजिकल सब्जेक्ट्स वी कैन डू समथिंग न्यू, बट माई पॉइंट इज व्हेन वी स्टडी हिस्ट्री, व्हेन वी स्टडी आर्कियोलॉजी, वी हैव रिसर्च गैप्स, लाइक वी इवन इफ वी फील दैट वी आर नॉट कॉन्ट्रीब्यूटिंग समथिंग न्यू इन टू दैट पर्टिकुलर सब्जेक्ट। सो माई क्वेश्चन इज इन टू दैट पर्टिकुलर सब्जेक्ट। एक मिनट, मैं अलग अलग विषयों को लेकर साइंस के क्षेत्र में अगर हम कर रहे हैं तो साइंस के उसी विषय को लेकर रिसर्च करने का हम ज़्यादातर छात्रों के बीच में, लेकिन इंटरडिसिप्लिनरी रिसर्च जब होंगी तब एक दूसरे से जुड़े हुए, क्योंकि हर विषय एक दूसरे से जुड़ा हुआ है। अगर हम इतिहास की बात कर रहे हैं तो इतिहास के साथ कितने विषय जुड़े हुए हैं, कोई भी विषय ऐसा नहीं है जिसका कोई इतिहास ना, उनको कैसे जोड़ते हुए आपका जो अनुसंधान का विषय है उसका समाधान कैसे निकाल रहा है, या एक नया विषय कैसे सब विषयों को जोड़ते हुए हम कर सकते हैं। तो इंटरडिसिप्लिनरी जो अप्रोच है वो इस समस्या का समाधान कर सकती है। अगर हम संगीत की बात कर रहे हैं उदाहरण के लिए, तो संगीत के साथ गणित को आप कैसे जोड़ सकते हैं, संगीत के साथ आप विज्ञान को कैसे जोड़ सकते हैं, संगीत के साथ आप प्रकृति को कैसे जोड़ सकते हैं। तो जब ये इंटरडिसिप्लिनरी अप्रोच, जो कि राष्ट्रीय शिक्षा नीति का भी, जो आप लोगों ने सबने पढ़ा है, क्या है राष्ट्रीय शिक्षा नीति, कितने लोगों को जानकारी है कि राष्ट्रीय शिक्षा नीति में बहुत सारी नई चीज़ों को फोकस किया है, और खास तौर से मैं आपसे करने की कोशिश कर रही है सरकार प्लस इंटरडिसिप्लिनरी सब्जेक्ट्स को। क्वालिटी एजुकेशन क्या है मैम, अगर आप देखें तो कहीं ना कहीं आई डोंट नो क्वालिटी एजुकेशन की डेफिनेशन नहीं बोलूंगी, लेकिन मैं बोलूंगी कि एक क्वालिटी एजुकेशन वही है जो हमारी सोच को और सभी उससे जो हम एक उसमें बंधे रहते हैं उनसे मुक्त करें, नए आयाम हमारे सामने प्रस्तुत करें कि हाँ ये भी हो सकता है, ये भी हो सकता है, इस केवल हम एक दायरे में ना बंधे रहें। क्वालिटी एजुकेशन हमारे संपूर्ण व्यक्तित्व के विकास को पैदा कर सके, वो शिक्षा ही पूर्ण शिक्षा मानी जाती है, जो हमें एक अच्छा इंसान भी बना सके, जो हम बनना चाहते हैं कि हमें एक बेहतर डॉक्टर भी बना सके, बेहतर इंजीनियर भी बना सके, बेहतर कहना चाहिए कि संगीतकार भी बना सके, लेकिन उन सबसे बेहतर एक इंसान बना सके जो एक वृहत रूप में सोच सके, वही क्वालिटी एजुकेशन है। मैम हम अक्सर सा विद्या या विमुक्त है, जो हमें बंधनों से मुक्त करे, जो हमारी सोच के बंधनों से हमें मुक्त करती है। आप अगर एक न्यूज़ में देखें तो कहीं ना कहीं इंडिया की जो हायर एजुकेशन है उसमें क्वालिटी में लैकिंग पाई जाती है एज़ कम्पेयर टू फॉरेन स्टडीज़। तो आप क्या सोचते हैं कि उसमें क्या नया कुछ लाने की ज़रूरत है, क्या न्यू सॉल्यूशन हो सकते हैं? एंड एज ए इंडिविजुअल आई एम ए रिसर्च स्कॉलर ऑफ बिजनेस एडमिनिस्ट्रेशन डिपार्टमेंट, तो उसमें मैं एज ए इंडिविजुअल किस डायरेक्ट, मतलब एज ए पॉइंट ऑफ टाइम मैं क्या हर टाइम अपने आप को कैसे चेक करूं कि मैं एक क्वालिटी वर्क जनरेट कर रही हूं? आपने कहा बेटा, आपने ये महसूस किया?
नो मैम, राइट नाउ आई एम इन स्टेज ऑफ लर्निंग, आई एम स्टडिंग लॉट्स एंड लॉट्स ऑफ पेपर्स राइट नाउ. सबसे पहले तो ये भाव निकालने की ज़रूरत है कि भारत की शिक्षा में कोई लैकिंग है. व्यवस्था में लैकिंग हो सकती है, लेकिन हमारा जो शिक्षा संस्कार और जो हमारा एक जो परंपरा रही है शिक्षित और शिक्षा के जो आधार को मजबूत करने की, वो बहुत मजबूत रही है. भारत को जो विश्व गुरु कहा जाता था, इसलिए नहीं कहा जाता था कि यहाँ पे बहुत पैसा था या जो बाहर से आक्रमणकारी आते थे इसलिए आते थे कि यहाँ को लूट लो इसलिए विश्व गुरु है. नहीं, भारत इसलिए विश्व गुरु कहा जाता था और भारत विश्व गुरु है भी, या नालंदा तक्षशिला को यहाँ ख़त्म किया गया कि यहाँ ज्ञान का बहुत ही अपार भंडार रहा. शिक्षा की कोई कमी यहाँ नहीं थी. यहाँ बहुत प्राचीन समय से ही बहुत शिक्षित और बहुत कहना चाहिए कि ज्ञानवान लोग रहे. बाहर से जो लोग आते थे यहाँ, जो भी आया, चाहे वो अंग्रेज आए या उससे पहले भी जो लोग आए हैं, उनके साथ जो लिखने वाले आए हैं, चाहे वो अलबरूनी आए या आप लोग इतिहास के भी बहुत सारे छात्र होंगे, आप लोगों ने पढ़ा होगा कि उन्होंने किस तरीके से वर्णन किया है कि यहाँ कैसे लोग एक साथ रहते हैं या कितने शिक्षित हैं या घरों में ताले भी नहीं लगाए जाते. तो उन्होंने अपनी किताबों में लिखी हैं वो चीज़ें. यहाँ शिक्षा की कोई कमी नहीं थी. उस भाव को हमारे अंदर क्यों पैदा किया गया, उस भाव से हम कैसे मुक्त हों और फिर जाने की नहीं, शिक्षा में कोई कमी नहीं है हमारी, शिक्षा के ढंग में कोई कमी हो सकती है. तो उस ढंग को सही कर कैसे कर सकते हैं, उस चीज़ का प्रयास किया गया है राष्ट्रीय शिक्षा नीति के माध्यम से. और वही मैं आपसे कह रही हूँ कि शोध शिक्षा, वो जो लैकिंग वाला पार्ट है कि हमारे मन में अगर कहीं ये आता है कि हमारी शिक्षा व्यवस्था में कोई लैकिंग है, तो उसी पे शोध करो कि कहाँ लैकिंग है और उस लैकिंग को हम कैसे दूर कर सकते हैं. किसी के कहने से या किसी के लिखे हुए को पढ़ने से हमें तय नहीं करना है, हमें अपने अंतर मन की आवाज़ से अपने तर्क के साथ ये तय करना है कि क्या वाकई कोई लैकिंग है, और लैकिंग थी तो कहाँ से आई. क्यों मैकाले की शिक्षा व्यवस्था के बाद हम सब एक विदेशी भाषा में पढ़ तो जरूर लिए, लेकिन हम अपने आप को नहीं समझ पाए, हम अपनी चीज़ों को भूलते गए और एक हीनता के शिकार होते गए कि नहीं, विदेशी भाषा और विदेशी शिक्षा को ही अगर हम पढ़ेंगे तभी हम शिक्षित हैं. ऐसी सोच से हम कैसे उस लकुना को बाहर निकाल सकते हैं. तो इन सब चीज़ों पे शोध की भी ज़रूरत, यही सर्च है, यही रिसर्च है कि कहाँ कमी है, उन कमियों को कैसे हम खत्म करें, उन चुनौतियों से बाहर कैसे निकलें, अगर जो हमारे अंदर कोई ग्रंथि बनकर पैदा हुई है. बस यही शिक्षित और उन कहना चाहिए कि हायर एजुकेशन एजुकेशन होती है, नहीं तो वो लोअर एजुकेशन है ना हायर एजुकेशन है, शिक्षा शिक्षा है. और शिक्षा जब हमारे विज़न को, हमारी दृष्टि को और हमारे शोध को, नई सोच को विकसित कर ले तो वो सार्थक है. थैंक यू मैम. इससे संबंधित मेरा एक सवाल है कि जैसे रिसर्च अभी होते हैं साहित्य में ज़्यादातर उपन्यास पे, कहानी पे, आदिवासी पे या स्त्री पे, तो मेरा सवाल यह है कि आगे एक इंस्टीट्यूट जो है किस तरीके के विषय का चुनाव कर सकता है एक शोधार्थी के लिए, ताकि पुराना भी ना छूटे, आधुनिक भी बना रहे, और क्या आगे हो सकता है वो भी उसमें शामिल हो जाए. बहुत अच्छा प्रश्न है आप. कहानियों पे, नारी उस विमर्श पे, आप विज्ञान के छात्र हैं, साहित्य के छात्र हैं. अच्छा अच्छा, क्योंकि यहाँ आवाज़ के कारण मैं, मुझे ऐसा लगा, मगर विज्ञान के हैं और उसके बाद ये जिज्ञासा पैदा हुई तो प्रश्न और भी ज़्यादा अच्छा है. समग्र रूप से देखने की आवश्यकता है. ऐसा भी नहीं हम कर सकते कि हम पुरातन के गौरव को गाते रहें और वर्तमान में उसकी बीच का जो गैप है या आज की जो आवश्यकताएं हैं उनको पीछे छोड़ते जाएं, यह भी संभव नहीं है. लेकिन पुरातन का और आज का संयोग करते हुए, अपने प्राचीन पर गर्व करते हुए, आज की समय अनुरूप आवश्यकताओं को देखते हुए आने वाले भविष्य का निर्माण हम किस तरीके से कर सकते हैं जो उस पर असर डाले, उस तरीके से रिसर्च और शोध किया जाए. लेकिन ऐसा भी नहीं है कि हम पुरातन को गालियां देते रहें और अपने वर्तमान को
हम हीन देखते रहें और अच्छे भविष्य की कल्पना करें, यह संभव नहीं है। संभव तभी हो पाएगा कि जो हमें हमारी अच्छाइयाँ बुराइयाँ हर एक समाज और संस्कृति में होती हैं, लेकिन वो समय के साथ रिसाइकिल भी होती हैं, नई चीज़ें भी जन्मती हैं, लेकिन कुछ चीज़ें ऐसी होती हैं कि जो हमें सदैव एक मार्ग देने वाली होती हैं। उन अच्छाइयों को ग्रहण करते हुए, वर्तमान की दृष्टि से उनको विचार करते हुए अच्छे भविष्य का निर्माण करने के लिए हमें शोध को ले जाने की आवश्यकता है। और सारे प्रश्न एक ही बहन से। गुड मॉर्निंग, गुड आफ्टरनून मैम। न्यू एजुकेशन पॉलिसी के बारे में आपने बताया, तो मैं ये जानना चाहता हूँ कि न्यू एजुकेशन पॉलिसी में प्राइवेटाइजेशन को ज़्यादा बढ़ावा दिया जा रहा है, स्कूल कॉलेजेस को प्राइवेट किया जा रहा है, क्या ये सही है कि स्कूल कॉलेजेस को प्राइवेट किया जाए? क्या गवर्नमेंट सेक्टर या गवर्नमेंट स्कूल कॉलेजेस को प्रमोट किया जाए, जो नए प्राइवेट में जो एजुकेशन मिलती है उस तरह की एजुकेशन गवर्नमेंट स्कूल में कॉलेजेस में मिले? ये केवल एक महज भ्रम है कि ये किया जा रहा है कि सरकारी, और क्योंकि देश की जो तंत्र है वो इस प्रकार का है कि शिक्षा उसके लिए हमेशा एक महत्वपूर्ण विषय है, शिक्षा और स्वास्थ्य, और उसके लिए सदैव सरकारों के माध्यम से प्रयास किए जा रहे हैं, और बेहतर कैसे किया जा सकता है उसके लिए प्रयास किए जा रहे हैं। लेकिन देश बहुत बड़ा है और शिक्षा और बेहतर तरीके से सबको मिल सके, और सबके, जब सर सैयद जी ने मुस्लिम इस विश्वविद्यालय की स्थापना की, एंग्लो, क्या नाम था, एंग्लो मोहम्मदन एंग्लो, मोहम्मदन एंग्लो कॉलेज की स्थापना की, उस टाइम उन्होंने ये नहीं सोचा था कि मुझे सरकारों का सहयोग मिलेगा तभी मैं इस कॉलेज की स्थापना करूंगा या विश्वविद्यालय बन जाएगा। वो उन्होंने यही सोचकर उसकी स्थापना की होगी कि मेरा जो समाज है, मेरे जो बच्चे हैं, मेरे जो युवा हैं, उससे शिक्षित होंगे और एक बेहतर भारत का और भविष्य का निर्माण कर सकेंगे। तो यह दोषारोपण करना या इस तरह की ग्रंथि पाल लेना, क्योंकि आज है आपका जो प्रश्न है वो आज के संदर्भ में है कि उसको प्राइवेटाइज किया जा रहा है, नहीं, प्राइवेटाइज कुछ भी नहीं किया जा रहा है। जो सरकारें करती रही हैं वो अपना काम करेंगी, वो संस्थान ऐसे ही चलते रहेंगे, लेकिन क्या जो आने वाला समाज है, अपने आने वाले समाज के लिए अगर नए संस्थान, नए इंस्टीट्यूट्स बनाकर जाता है तो वो प्राइवेटाइज करना नहीं है, वो सपनों को भविष्य की दिशा में आगे बढ़ने के लिए। एक महिला होने के नाते पारिवारिक जिम्मेदारियां भी निभाना, तो इतना सक्रिय कैसे हैं? कौन सा एक फैक्टर है आपके जिंदगी में जो आपको इतना सक्रिय रहने के लिए प्रेरित करता है? और हम जो आने भविष्य में जो विद्यार्थी हैं, जो भविष्य में बनने वाले प्रोफेसर हैं, उसके लिए आपका क्या संदेश है? दूसरा मेरा प्रश्न ये है कि आपके और विभा मैडम जो दूसरे आने वाले थे, उन दोनों में एक रिसर्च इंटरेस्ट कॉमन पाया मैंने, जो है जेंडर स्टडीज़। लेकिन जेंडर स्टडीज़ पे मैंने रिसर्च किया और मैंने पाया कि सिर्फ 5% भारतीय स्कॉलर ऐसे होते हैं जो जेंडर स्टडीज़ पर रिसर्च करते हैं। अगर हम स्कोपस में जेंडर डालें और ये पाएं कि इंडियन स्कॉलर ने कितने आर्टिकल डाले हैं, तो 22,862 आएंगे, जबकि 25,000 डिग्रियां तो हम भारत भर में एक साल में अवॉर्ड कर देते हैं। तो क्यों जेंडर स्टडीज़ पर लोग काम कम करते हैं? क्या इसका वजह यह है कि जेंडर पर काम करने के लिए हमें गे, सेक्शुअल, बायसेक्शुअल, ट्रांसजेंडर, थर्ड जेंडर का भी रिसर्च करना पड़ता है, और ज़्यादातर आज के नौजवानों के लिए गे, बायसेक्शुअल, ट्रांसजेंडर और थर्ड जेंडर का मीनिंग सेम है, तो क्या वजह है आपके? मैं आपका प्रश्न समझ गई हूँ, क्या नाम बताया आपने? प्रश्न बहुत अच्छा है आपका। मेरी शक्ति तो आप लोग हैं, आपको जब देखती हूँ और युवाओं को देखती हूँ और मुझे लगता है कि इनमें भारत का भविष्य बसता है, तो मुझे शक्ति अपने आप मिल जाती है। मैं अभी मीटिंग में थी और मुझे लग नहीं रहा था कि मैं आप लोगों के बीच आके बात कर पाऊँगी, थोड़ा तबीयत भी ठीक नहीं थी, लेकिन आपको देखते ही मुझे शक्ति मिल गई, और उस शक्ति के साथ जब मैं काम करती हूँ तो सारे दायित्व अपने आप पूर्ण होते चले जाते हैं। बात की आपने जेंडर की, मेरे मन में भी ये प्रश्न आता है कि हम जेंडर स्टडीज़ के नाम पर क्या पढ़ रहे हैं या क्या सोच रहे हैं या क्या किस दिशा में जा रहे हैं, ये बहुत महत्वपूर्ण प्रश्न है। वास्तव में मुद्दे वो नहीं हैं जो हमें दिखाए गए जेंडर स्टडीज़ के नाम पर। अभी एक बहुत बड़े व्यक्ति से मेरी बात हो रही थी, नाम नहीं लूँगी मैं यहाँ, आपके ही विश्वविद्यालय से जुड़े हुए हैं, और बात चल रही थी लॉ एंड स्पिरिचुअलिटी के ऊपर, कानून क्या वास्तव में हमें न्याय दिला पाता है, या कानून का क्या स्वरूप होना चाहिए, या
उसमें से बहुत से कुछ वाइस चांसलर्स भी थे, कुछ जजेस भी थे और कुछ बहुत महत्वपूर्ण लोग कहना चाहिए कि जो देश के महत्वपूर्ण स्थानों पर बैठे हुए हैं। तो उनमें से कईयों ने कहा कि महिलाएं ज़्यादा प्रभावित होती हैं इस प्रकार के कानून से, या जैसे अभी पिछले दिनों परिवर्तन भी हुआ, उसको धर्म से जोड़ दिया जाता है जो कि गलत होता है। लेकिन अगर किसी कानून से कोई महिला प्रताड़ित हो रही है या उसको उसकी संवेदना को, उसके जीवन को, उसके मन को ठेस पहुंच रही है, तो क्या वही कानून पुरुष को नहीं आहत कर रहा? क्या वह किसी की बहन नहीं है? क्या वह किसी की माँ नहीं है या किसी की बेटी नहीं है? और अगर उससे जुड़ा हुआ वह पुरुष जो उसका भाई, बेटा या पिता है, वह दुखी नहीं है, तो ये कैसे कहा जा सकता है कि यह कानून नारी को तो प्रभावित कर रहा है और पुरुष को प्रभावित नहीं कर रहा? कोई भी अव्यवस्था या कोई भी ऐसी चीज़ जेंडर से जोड़कर जब देखी जाती है तो मैं कहूँगी कि वो पश्चिम की दृष्टि होती है, वो भारत की दृष्टि नहीं है। हम सब एक दूसरे से जुड़े हुए हैं और आपकी परेशानी या उसकी परेशानी, मेरी परेशानी या तुम्हारी परेशानी, अगर हम सबकी परेशानी नहीं बनती और हम उसको दूर करने का प्रयास नहीं करते तो वो हमारी भारत की सोच नहीं है। यहाँ तो वसुधैव कुटुंबकम की बात की जाती है, सर्वे भवन्तु सुखिना की बात की जाती है कि अगर मैं खुश हूँ और मेरा पड़ोसी दुखी है तो मैं खुश नहीं रह सकता। तो इसीलिए जिस जेंडर स्टडीज़ के ऊपर बात कर हम नारी स्वतंत्रता की बात करते हैं और नारी को अधिकार देने की बात करते हैं, वो हम सब हमारी सोच नहीं होनी चाहिए। हमें बृहत रूप में सोचते हुए किसी भी अन्याय का विरोध करना चाहिए, उस प्रकार के कानून का विरोध करना चाहिए या न्याय का विरोध करना चाहिए जो हमें न्याय नहीं दे पा रहा। तो जेंडर स्टडीज़ है या कोई भी, उसके विषय क्या हैं, किस तरीके से उससे डिवाइड किए जाने के प्रयास किया जा रहा है, उसके मूल में जाकर अनुसंधान करने की, शोध की ज़रूरत है। और आप जैसे युवा साथी जब सही ढंग से सोचेंगे तो बदलाव होगा निश्चित रूप से। मेरा नाम मोहम्मद कलीमुद्दीन है। मोहम्मद कलीमुद्दीन, हाँ मोहम्मद बताओ। मेरा सवाल न्यू एजुकेशन पॉलिसी पर है मैम। जैसा कि मैम न्यू एजुकेशन पॉलिसी मैम दे हैव एम्फेसाइज ऑन द टेक्नोलॉजी पे है, कंप्यूटर कोडिंग पे है, टेक्नोलॉजी ड्रिवन पे है, मैम ऐसा नहीं लगता कि आपको जो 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 व्यवस्था, जो इंतज़ाम हमारे पहले से है, मैम ऐसा नहीं लगता कि आपको कि एक एक इंसानियत, एक मानवीय चीज़ की कमी है? देयर इज़ अ लैक ऑफ ह्यूमनिस्टिक अप्रोच इन द न्यू एजुकेशन पॉलिसी। क्योंकि मैम जो चीज़ हम ऑफलाइन में सीख रहे हैं वो चीज़ हम ऑनलाइन नहीं सीखते। और मैम ऐसा है कि जैसे कोविड काल में हमने ये देखा कि मैम ऑनलाइन चीज़ को प्रमोट किया गया, लेकिन मैम बहुत बहुत अच्छा प्रश्न है आपका, बहुत अच्छा प्रश्न है। लेकिन आप जो सोच रहे हैं कि टेक्नो किया जा रहा है, ऐसा नहीं है। ऑनलाइन शिक्षा की बात जब आई, कुछ तो परिस्थितियाँ थी, कुछ पहले से भी है कि बहुत सारी चीज़ें हम हर जगह जाकर नहीं सीख सकते, कि जो हम ऑक्सफोर्ड में, हम में से प्रत्येक नहीं जा सकता, हम में से सब लोग नहीं जा सकते। सपना सबका होगा कि हम ऑक्सफोर्ड, कैम्ब्रिज में जाके पढ़ें या हम अमेरिका को वहाँ जाकर वहाँ के प्रोफेसर से पढ़ें। ऑनलाइन शिक्षा या टेक्नोलॉजी के माध्यम से जो शिक्षा को फ़ायदा हुआ इतना है कि हम वहाँ के एक्सपर्ट से यहाँ बैठे बैठे पढ़ सकते हैं। लेकिन जो संवेदनाएं हैं या एक दूसरे के साथ जुड़कर मैं आपसे ऑनलाइन बात करती तो निश्चित रूप से वो भाव नहीं आ पाता जो मैं आपके साथ, आपके संपर्क में बैठ के कर पा रही हूँ। टेक्नोलॉजी का प्रयोग कहाँ तक हमें करना है, कहाँ उसको रोक देना है, या हमारे जीवन को वो कहाँ तक प्रभावित करने वाली है, या हमें कहाँ तक प्रभावित होना है, ये हमारा स्वयं का निर्णय होगा। क्योंकि आप लोग देखते हैं कि हम ऑनलाइन रहते हैं, हमारे पास व्हाट्सएप है, हर वक्त हम एक दूसरे को मैसेज कर रहे हैं, लेकिन संवेदनाओं के क्षण में हम अपने जो रूममेट के साथ क्या घटित हो रहा है, हमारे हॉस्टल में क्या क्या चीज़ें की है, किस तरीके से हो रही हैं, हमारे परिवार में हमारे जो स्वजन हैं या दोस्त हैं उनकी समस्याएं क्या हैं, जब तक हम किसी से भी, हम उस अपने आप को ऑनलाइन कहाँ तक जोड़ रहे हैं, या केवल टच, उंगलियों से ही टच में है या वास्तव में टच में है, फेस टू फेस है या फेसबुक पर ही है, ये खुद ही तय करना होगा। टेक्नोलॉजी, राष्ट्रीय शिक्षा नीति
असंवेदनशील नहीं बना रही है, हम अपने आप से ही असंवेदनशील होने की तरफ बढ़ रहे हैं, तो उसको रोकने की ज़रूरत है। केवल उसका उपयोग वहाँ तक करना है जो हमें सिखा रहा है या जो हमें इन्फॉर्मेशन दे रहा है या जितनी इन्फॉर्मेशन हमें उससे लेनी है। मेरा नाम रितेश गौतम है, मैं मास कम्युनिकेशन डिपार्टमेंट EMU से हूँ। मेरा क्वेश्चन जो है वो रिसर्च मेथोडोलॉजी पे है। जैसे हम बात करते हैं कि क्वांटिटेटिव और क्वालिटेटिव अप्रोचेस की, तो आजकल ये स्ट्रेस दिया जाता है कि आप क्वांटिटेटिव अप्रोच को अप्लाई करिए क्योंकि आपके पेपर जो हैं वहाँ पे एक्सेप्टेंस रेट आपका बढ़ जाता है, और इस पे भी फोकस रहता है कि स्टैटिस्टिकल सिग्निफिकेंस होना चाहिए, और कई स्टडीज़ में होता है कि सिग्निफिकेंस नहीं होता है तब भी डेटा को थोड़ा मैनिपुलेट किया जाता है कि वो उस लेवल पे आ जाए। लेकिन हम कई बार पढ़ते भी हैं कि ज़रूरी नहीं है कि आपका स्टैटिस्टिकल सिग्निफिकेंस हो स्टडी का। तो मेरा ये क्वेश्चन है कि जैसे हम सोशल साइंसेज से हैं जहाँ पर हम ह्यूमन बिहेवियर को स्टडी कर रहे हैं, एटीट्यूड को कर रहे हैं और लोगों से बात करते हैं, और जैसे पर्टिकुलरली हम जैसे मास कम्युनिकेशन फील्ड से हैं तो लोगों का जो इंटरप्रिटेशन है वो एक क्वालिटेटिव अप्रोच के थ्रू आता है, तो ये कहाँ तक जायज़ है कि हम किसी पेपर को पब्लिश कराने के लिए या उसको क्वांटिटेटिवली उसको यूज़ करना चाहिए या क्वांटिटेटिव अप्रोच अप्लाई करना चाहिए? समझ गया आपका प्रश्न, बहुत अच्छा है, और आज कम से कम इस कक्ष में बैठे हुए ये प्रण जरूर करेंगे कि आपको पूरे जीवन में चाहे एक पेपर लिखना है लेकिन वो ईमानदारी से क्वालिटेटिव लिखना है और वो उपयोगी हो हम सबके लिए, यहाँ जो बैठे हैं उन सबके लिए, और जो यहाँ पूरे आने वाले भविष्य को प्रभावित करने वाला है उन सबके लिए। आप जब मेरी तरह यहाँ बैठ के अपने आने वाली पीढ़ियों को भाषण दें तो ये बताएं कि हाँ इस क्वालिटी के लिए मैंने ये पेपर लिखा था। आप शिक्षक होंगे, आप में से बहुत सारे लोग, आपसे बहुत सारे सोशल साइंटिस्ट होंगे, विचारक होंगे, बुद्धिजीवी होंगे, तो आप क्वांटिटेटिव माध्यम से केवल नौकरी पाने के लिए अपने पेपर्स बढ़ाने की आवश्यकता नहीं है। क्वालिटेटिव रिसर्च करिए, क्वालिटेटिव पेपर लिखिए, चाहे वो एक पृष्ठ का हो लेकिन उतना उपयोगी हो कि उसकी क्वालिटी आने वाली पीढ़ियों और उससे भी आने वाली पीढ़ियों और जनरेशंस तक याद रखी जाए। तो यह अपना आत्मिक विषय है, बहुत अच्छा प्रश्न किया है आपने, और यहाँ बैठे हुए हर शोध छात्र से मैं कहूँगी कि रिसर्च केवल क्वालिटी रिसर्च करना है, क्वांटिटेटिव नहीं करना है, जो आपकी आत्मा के ऊपर एक बोझ बन जाए, ये आत्मविश्लेषण करना है। केवल डिग्री पाने के लिए आपको रिसर्च नहीं करना है, ये आपका विषय। युसरा सुहेल, मैम मेरा क्वेश्चन, आप AMU से हैं? यस मैम। मैम मेरा सवाल है डेटा कलेक्शन से। मैम जैसे कि कुछ होता है उर्दू लिटरेचर में जब हम कुछ डेटा कलेक्ट करते हैं तो हमारा कुछ डेटा पाकिस्तान में और दूसरे मुल्कों में भी है, तो कुछ बैरियर्स की वजह से हम उसको दस्तयाब नहीं कर पाते हैं, और एक मसला ये भी आता है कि वो डिजिटलाइज नहीं है, तो उसको किस तरीके से हासिल किया जाए है हमारे रिसर्च के लिए, तो उसके लिए हमें क्या करना चाहिए जब हमारे सामने ये मसला दरपेश हो? मुझे लगता है कि राष्ट्रीय स्तर पे भी उसके प्रयास हो भी रहे हैं कि हम एक दो वहाँ जो हमारी मैन्यूस्क्रिप्ट्स हैं या हैंड रिटन बहुत सारा ऐसा लिटरेचर है जो वहाँ है या कहीं भी है दुनिया के किसी कोने में, तो किस तरीके से उसको जो अपने वहाँ लोग हैं उनके माध्यम से, आज तो टेक्नोलॉजी इतनी ज़्यादा विस्तार ले चुकी है कि वहाँ जो अपने इंस्टीट्यूशंस हैं उनसे संपर्क करके कैसे आप, उसमें मेहनत तो करनी पड़ेगी, लेकिन अगर आपके ध्यान में है कि रिसर्च तो यही है, चुनौती तो यही है कि हम किस तरीके से उसको कलेक्ट करें, अगर वो आसानी से मिल जाता तो फिर रिसर्च करना आसान, बहुत आसान हो जाता, लेकिन उसके लिए रास्ते निकालना और विज़न तय करना और संपर्क साधना एक दूसरे के माध्यम से भी और जो टेक्नोलॉजी के माध्यम से, क्योंकि आजकल तो बहुत आसान हो गया है नहीं होने में भी, लेकिन फिर भी बहुत सारी चीज़ें हैं जो मुश्किल होती हैं, लेकिन असंभव कुछ भी नहीं है, उसको तय किया जा सकता है। इसमें गवर्नमेंट ऑफ इंडिया की भी अभी एक पहल चल रही है, जितना भी लिटरेचर है पुराना या मैन्यूस्क्रिप्ट भी जो हैं उनको भी डिजिटलाइज करने की कोशिश हो रही है हर सब्जेक्ट में, फिर भी वो कुछ ना कुछ ऐसा, लेकिन वो जायज वजह आप रिसर्च करेंगी खासतौर से उर्दू में तो पुरानी बुक्स आपको सारी किताब एक जगह नहीं मिलेंगी,
आपको मौलाना आज़ाद भी जाना पड़ेगा, आपको हैदराबाद सालार म्यूजियम वहाँ जो बुक्स जाना ही पड़ेगा, आपको कानपुर में लाइब्रेरी बाहर की बात कर रही हूँ। सर इस वक्त मुझे जिस बुक की बहुत ज़्यादा निहायती ज़रूरत है उसका नाम है दी उर्दू पोइट्री 1935 to 1917। सर वो बुक जो है ऑक्सफर्ड यूनिवर्सिटी से पब्लिश हुई है वो इंडिया में नहीं है मौजूद। आपको ऑक्सफर्ड की जो बुक्स हैं वो आपको फैक्समाइल में मिलेंगी, आप उनकी वेबसाइट पे जाइए, उन्होंने उसकी फाइल्स बना रखी हैं, HTML फाइल्स में भी अवेलेबल हैं और दूसरे मैक्सिमम इवन के आप सोचे 1700 की बुक्स जो उससे पुरानी बुक्स हैं ऑक्सफोर्ड और कैम्ब्रिज की वो भी आप डिजिटलाइज हो चुकी हैं, आप बस सर्च कर लीजिए आपको मिल जाएगी। मेरा ये कहना है कि जो डिजिटल उसमें नहीं भी आई हैं उनको भी कैसे सर्च करना, उसके लिए संपर्क भी है कुछ वहाँ के लोग भी उसको आपसे कॉन्टैक्ट के माध्यम से निकाल सकते। जी सर, जी सर, बहुत शुक्रिया। थैंक यू मैम फॉर दिस इंस्पायरिंग एंड थॉट प्रोवोकिंग सेशन। नाउ आई रिक्वेस्ट मिस्टर फैजान अहमद, रिसर्च स्कॉलर, डिपार्टमेंट ऑफ इकोनॉमिक्स, टू प्रेजेंट द वोट ऑफ थैंक्स। थैंक यू ऑल फॉर बीइंग हियर टुडे। इट्स माय प्रिविलेज एंड ऑनर टू स्टैंड बिफोर यू एंड टू एक्सप्रेस माय सिंसियर gratitude and present a vote of thanks to our esteemed guest speaker at this workshop on research methodology. First and foremost, I would like to extend my heartfelt appreciation to our distinguished guest speaker, Professor Geeta Singh, for gracing us with her presence and sharing her invaluable knowledge and insights with us today. We are extremely grateful for her lecture that was not only informative but also engaging, capturing the attention of every participant present here today. The depth and clarity of her explanation left us heavily inspired and motivated to pursue our research endeavors with renewed enthusiasm. Our heartfelt thanks also goes to our beloved provost, Dr. Farooq Ahmed Dar sir, for being with us here today and sharing his valuable insights with us. Furthermore, we express our gratitude to all the participants who attended this workshop. Your active involvement and enthusiastic participation have contributed to the vibrant atmosphere and fruitful discussions that have taken place today throughout the day. Your presence has truly made this event a memorable one. Once again, on behalf of the organizing committee and all the participants, I extend my deepest appreciation and gratitude to our esteemed guest, Professor Geeta Singh. Thank you all. Have a wonderful evening. Thank you all. So with this, we conclude the events of day third of this workshop. We will meet tomorrow, inshallah, at 2:30 p.m. We have two lectures coming up tomorrow. Thank you very much. बहुत सुंदर है आपका ये हॉल, मैंने इसकी बहुत तारीफें सुनी थी जो लोग यहाँ पढ़ के गए हैं उनसे। उनके दौर की बनी हुई इमारतें बहुत आश्चर्यजनक चीज़ें हैं, ये इतना खूबसूरत। आप सबको आमंत्रण है, दिल्ली विश्वविद्यालय कभी भी आ सकते हैं।